इस वक्त का मौसम भी बहुत अजीब है। 2 से 3 दिन के बच्चे में भी साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, जबकि ऐसा नॉर्मली नहीं होता। आज हमारे बर्ड्स को 7 दिन हो चुके हैं और अब तक 81 चूजों की मोर्टेलिटी हो चुकी है, जिसमें ज्यादातर छोटे और कमजोर चूजे थे। चूजों का पोस्टमार्टम करने के बाद देखा गया कि कुछ चूजों में लीवर की प्रॉब्लम है। तो आज ही मैं एक अच्छा सा लीवर टॉनिक दूंगा, जो कि चलेगा 4 दिन तक। उसके बाद किडनी के लिए सिरप चलेगा 3 दिन तक, जिससे कि चूजे की किडनी ठीक रहेगी और पानी भी ज्यादा इंटेक होगा। फार्म के आसपास और अंदर X185 की स्प्रे की जाएगी, ताकि बैक्टीरियल इन्फेक्शन ना फैले। स्प्रे के लिए आप B904 भी यूज कर सकते हैं। शुरुआत के दिनों में चूजे की ज्यादा देखभाल करनी पड़ती है। उनके पास बैठे चूजे की आवाज सुने और उनकी बीट चेक करें। टाइम टू टाइम डिस्टर्ब करते रहें, ताकि वाटर इंटेक प्रॉपर होता रहे और एक्टिविटी बनी रहे। आगे की अपडेट जल्दी दूंगा जब चूजा 10 या 15 दिन का हो जाएगा। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।